Ladies and gentlemen, welcome back to another video. Okay, so मेन मुद्दे पे जाने से पहले मैंने ये वीडियो क्यों बनाने का सोचा। उस पे जाने से पहले एक छोटा सा मैंने अपग्रेड किया अपने बाइक में सीट कवर का कलर। तो आपने अगर पिछले वीडियोस अब तक के जितने वीडियोस देखे होंगे सब में मेरा वो सीट कवर ब्लैक था, मैंने ब्राउन किया। सिर्फ सीट कवर मैंने ब्राउन नहीं किया है। क्या हुआ था रिसेंटली, जब 15 अगस्त वाली छुट्टी थी, 3 दिन का छुट्टी प्लस 1 दिन मैंने एक्स्ट्रा छुट्टी लिया था, सैटरडे संडे मंडे 15 अगस्त एंड ट्यूसडे। तो दोनों रिम को ट्यूबलेस करने के बाद मुझे इसका हार्डकोर टेस्टिंग करना ज़रूरी था। तो मैंने बस वो 4 दिन छुट्टी का यूटिलाइज़ किया और ट्यूब को ट्यूबलेस बनाने के बाद एक लॉन्ग ट्रिप करना था। तो मैं कोलकाता टू दार्जिलिंग 800 किलोमीटर्स, देन दार्जिलिंग टू कोलकाता 800, अप्रॉक्स 1600 किलोमीटर अप एंड डाउन मैंने ट्यूबलेस रिम के साथ किया, जो मैंने कन्वर्ट किया था आई थिंक 2-3 वीक पहले। ट्रस्ट मी गाइस, एक जरा भी इशू नहीं, कोई भी प्रेशर ड्रॉप तो हो ही नहीं रहा था टायर से, बिल्कुल भी नहीं हुआ। जैसे नॉर्मल परफॉर्म करता है ट्यूबलेस रिम, बिल्कुल वैसा परफॉर्मेंस, अभी भी सेम परफॉर्मेंस है, कोई इशू नहीं, पंचर वंचर कुछ इशू नहीं। और ट्रस्ट मी, मैं 90-100 पे क्रूज कर रहा था कंटिन्यूस। मुझे एक तरफ से 12-14 घंटे लगे, दूसरी तरफ से 12-14 घंटे लगे अप डाउन करने में। 4 दिन में मैं गया और वापस आया, प्लस वहाँ पे जो घूमा फिरा वो 4 दिन के अंदर 1600 किलोमीटर, कोई इशू नहीं। ओके, मूविंग अहेड। प्रॉब्लम मुझे कहाँ आई? प्रॉब्लम आई थी मेरे को सीट को लेकर। तो मैं GT 535 के स्टॉक सीट पर ही मैंने ट्रैवल किया, ये कोई टूरिंग सीट वगैरह कुछ नहीं। तो मेरे कमर का बैंड बज गया, बैंड नहीं बजा, कमर में तो हल्का दर्द नहीं हो रहा था, लेकिन फिर भी फील हो रहा था कि हाँ भाई सीट हार्ड है। उससे ज़्यादा अगर आप लोगों को पता हो, स्टॉक सीट में इधर स्टिचिंग रहती है ऐसे और इधर स्टिचिंग रहती है ऐसे करके, और एक प्लास्टिक की पाइप दी हुई होती है जस्ट लाइक दिस यहाँ पे। तो जब आप बैठोगे और लॉन्ग राइड करोगे तो दोनों आपका थाइस इधर आने से आपके इनर थाइस में इतना प्रेशर पड़ेगा कि मेरा तो इनर थाइस में इंजर्ड हो गया था। वो जाने आने में पता नहीं चला, लेकिन नेक्स्ट डे जब मैं यहाँ रेस्ट किया, ओ भाई इनर थाइस का तो बैंड बच गया था। इशू कुछ भी नहीं था, इशू बस वो पाइप के कारण यहाँ जो स्टिचिंग रहती है स्टॉक सीट में। ऑल्दो उसके ऊपर मैंने ब्लैक कवर चढ़ाया हुआ था, फिर भी इंजर्ड हो गया मैं इनर थाइज मेरा इंजर्ड हो गया। तो बस मैंने सोचा कि सीट का कुछ करना होगा, तो मैं लोकल शॉप में गया, जो भी सीट बनाते हैं उसने 650 रुपया लिया विथ कवर एंड अंदर एक लेयर पैडिंग दिया। अगर आप लोग देखो तो साइड से मैंने इसकी विथ चौड़ाई भी थोड़ा बढ़ा दी ताकि मेरे इनर थाइस को सपोर्ट मिले। और वो जो इसका स्टॉक कवर रहता है, स्टॉक ब्राउन कलर का वो भी आता है, इस सीट के साथ जो स्टॉक कवर आता है जिसमें से पाइप रहती है, उसको मैंने हटवा दिया और मैंने ये कवर लगाया। ट्रस्ट मी गाइस, दिस इज़ अमेजिंग। क्या कंफर्ट है यार, इस सीट का मज़ा आ गया। अब मैं उस भैया को धन्यवाद देना चाहूँगा कि इतना अच्छा सीट बनाया उन्होंने। मूविंग अहेड, वैसे हाँ, और कलर तो मुझे ब्राउन ही करना था, तो बस हाँ। तो अभी मैं बेसिकली इस चीज़ के बारे में बात नहीं करने आया था, बट मैंने आप लोगों को जस्ट इन्फो के तौर पे बता दिया। मैं ये जो वीडियो मैं बना रहा हूँ, मेरा मेन मोटो है, मैं आप लोगों के साथ कुछ रियर व्हील के एक पार्ट के बारे में टेक्निकल डिटेल शेयर करने चाह रहा हूँ। नॉट टेक्निकल डिटेल, बट हाँ
क्या प्रॉब्लम फेस किया मैंने और क्या इशू है और किसके कारण इशू हो रहा है और क्या क्या उसका रिजोल्यूशन क्या है। तो रिसेंटली मैं कुछ दिनों से नोटिस कर रहा था कि जब भी मैं ऐसे नॉर्मल थी, जब भी मैं क्लच लीवर छोड़ता था तो वो पीछे के व्हील से कट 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 आवाज़ आती थी। वो डेफिनेटली चेन का साउंड नहीं था, क्योंकि मैंने चेन अच्छे से चेक किया, मैंने चेक भी करवाया, डेफिनेटली वो चेन का साउंड नहीं था। मैंने बाइक को ऐसे ही नॉर्मली अपने हाथों से घुड़का कर देखा तो कोई इशू नहीं आ रहा था, वहाँ पे कोई इशू नहीं आया था। फिर मुझे याद आया जब मैंने पीछे का टायर को ट्यूबलेस किया था तो मैंने नोटिस किया था कि उसके अंदर जो कुशन रबर क्या होता है, मैं दिखाता हूँ। ये कुशन रबर, ये इसको कपलिंग रबर भी बोलते हैं लोकल टर्मिनोलॉजी में, लोकल गैराज वाले इसको कपलिंग रबर बोलते हैं। तो ये कुशन रबर मेरा टूट चुका था बीच बीच से, जिसके कारण व्हील और कुछ यहाँ पे उसको क्या बोलते हैं पता नहीं, जो भी बोलते हैं, कपलिंग के लिए एक्चुअली ये यूज़ होता है। तो प्ले आने के कारण वो आवाज़ कर रही थी। नाउ प्रॉब्लम क्या हुआ कि ये बाइक इतनी पुरानी है और ये पार्ट उतना जल्दी ख़राब नहीं होता। शायद मेरा 23,000 किलोमीटर होने के बाद मैं चेंज कर रहा हूँ इसे, तो ये थोड़ा जल्दी ख़राब भी नहीं होता। इसलिए आपको ये पार्ट ढूंढने में बहुत मशक्क़त करनी पड़ सकती है। मैंने कोलकाता में टोटल 10 से 12 जगह सर्विस सेंटर इंक्लूडिंग सर्विस सेंटर के साथ साथ ऑथराइज्ड रॉयल एनफील्ड सर्विस सेंटर स्पेयर पार्ट्स के भी दुकान में पूछा, कहीं नहीं मिला। कुछ जगह पे वो लोग बोल रहे थे कि हाँ मेरे सिस्टम में इन्वेंट्री में दिखा रहा है कंप्यूटर पे, बट फिज़िकली वो प्रेजेंट नहीं है। तो हो सकता है वो कहीं घुस गया हो, ये मिल नहीं रहा है, या फिर ख़त्म हो चुका है और हमने सिस्टम में अपडेट नहीं किया है। फाइनली मैं बहुत दिन से ढूंढ रहा था, फाइनली मुझे कोलकाता के बाहर अप्रॉक्स 30-35 किलोमीटर मेरे जगह से ट्रैवल करना पड़ा और वहाँ से मुझे अरेंज करना पड़ा। तो सबसे पहले तो मैं पार्ट नंबर दिखा दूँ। पार्ट नंबर आप लोग देख सकते हो और आप लोग पैकेज मैन्युफैक्चरिंग भी दे सकते हो। 2015 का ये मैन्युफैक्चरिंग है। हाँ तो ठीक है, इसमें कोई इशू नहीं है, इधर बस एक रबर पार्टी है तो कोई फ़र्क नहीं पड़ता। हाँ तो कहना ये था कि लकीली उसके पास ये एक पैकेट पड़ा हुआ था। प्राइस 696 लिखा हुआ है, बट 640 में उन्होंने मुझे दिया, क्योंकि अभी प्राइस कम हो गया वो लोग बोल रहे थे, तो अभी के रिसेंट प्राइस के हिसाब से उन्होंने दिया। अब 35 किलोमीटर जाना, 35 किलोमीटर आना, 70 किलोमीटर ट्रैवल करके मुझे ये पार्ट अरेंज करना पड़ा। चाहता तो मैं वहाँ पे भी लगवा सकता था, बट वो लोग बोल रहे थे बहुत टाइम लगेगा। तो और अच्छा हुआ मैंने वहाँ नहीं लगवाया, ताकि मैं आप लोगों के सामने वीडियो भी शेयर कर सकूं कैसे लगाते हैं। तो चलिए मैं फ़ोन को स्टैंड पे डालता हूँ, स्टैंड, और मैं पीछे का चक्का खोलने का ट्राई। पीछे का चक्का खोलने से पहले मैं अपने दोनों, क्योंकि मैं अकेला ही कर रहा हूँ तो थोड़ा प्रॉब्लम होगा मुझे, तो मुझे दोनों स्टैंड के नीचे ईंट डालना होगा, ईंट ब्रिक्स, और उसके बाद ताकि पीछे का चक्का ऊपर उठ जाए। फिर उसे खोलते हैं, फिर देखते हैं। तो बस बने रहिए वीडियो के साथ।
इसे मैं एक ईंट के ऊपर ऐसे रख रहा हूँ ताकि मेरा जो डिस्क है वो ज़मीन से ना टकराए। व्हील खोलना प्रिटी स्ट्रेट फॉरवर्ड था, बट थोड़ा सा आपको वो ईंट वगैरह लगाने में जो मेहनत करनी पड़े वो तो देखा आप लोगों ने। अब मैं आप लोगों को दिखाता हूँ कि प्रॉब्लम किस में है। तो ये कपलिंग रबर के कारण जब भी मैं क्लच लीवर छोड़ रहा था तो कट कट की आवाज़ आती थी, और ये इन चारों ग्रुप्स के अंदर जाता है। तो शायद ये मैं आपको दिखाता हूँ, कहीं कहीं से ब्रेकेज हो चुका है। मैंने अपने ट्यूबलेस कन्वर्सन वाले वीडियो में भी दिखाया था, बट स्टिल मैं आप लोग को दिखा देता हूँ। देख पा रहे हो ये क्रैक्स, एक में ये वाला क्रैक तो प्रिटी ऑब्वियस है। यहाँ पे भी क्रैक्स नहीं, ये थोड़ा बहुत ठीक ठाक है, बट ओके यहाँ पे क्रैक पड़ चुका है। मतलब आप लोगों को पता नहीं कैमरा में दिख रहा हो या नहीं, बहुत जगह पे माइनर क्रैक्स है। फिर तो मैं स्क्रूड्राइवर का इस्तेमाल कर लेता हूँ इसे बाहर निकालने के लिए। ओके, तो सॉरी ब्रो, एक हाथ से मुझे कैमरा पकड़ना पड़ रहा है, एक हाथ से ये भी निकालना पड़ रहा है। थोड़ा टाइट होता है, बहुत ज़्यादा टाइट नहीं होता है, बट हाँ थोड़ा टाइट होता है, तो आसान। तो मैं अभी कैमरा साइड रख रहा हूँ। आप लोगों को पता ही चल गया होगा कि ये चारों को निकालना है। मैं कैमरा अभी रख रहा हूँ नीचे, उसके बाद निकालते हैं, फिर आप लोग से बात करता हूँ। अगर आप लोग देख पा रहे हो तो ये भी क्रैक हो चुका है जगह जगह से, ये देखो। चौथा भाई निकल गया। ओके हाँ, प्राइस की बात करो तो यार ये काफ़ी कॉस्टली है। 4 पीस का मुझे पड़ा, एक साथ एक्चुअली 4 पीस ही लेना पड़ता है। 640 रुपीज़ मेरे को ये पड़ा 4 पीस का। जबकि किसी और रॉयल एनफील्ड के बाइक्स जैसे कि क्लासिक हो गया या फिर इवन हिमालयन का GT 650 का, सबका सस्ता है। ये पता नहीं GT वाले 535 का इतना महंगा क्यों है। थोड़ा डिज़ाइन भी अलग है, ये साइज़ में थोड़ा छोटा है, बाकी नॉर्मल क्लासिक और थंडरबर्ड के तुलना में। तो चारों मैंने बाहर कर दिया, प्रीटी स्ट्रेट फॉरवर्ड। अब बस कुछ नहीं, जैसे निकाला था वैसे चारों को वापस से फिट करते हैं और व्हील को वापस से लगा देते हैं। इसको मैं इधर रख देता हूँ, इसके अंदर भी नो थोड़ा क्लीन कर लेते हैं, अगर खोला ही है तो।
को करते हैं यही एंड। बस ये मेरा एक्सेल नेट उधर टाइप करना है। ये तो प्रीटी स्ट्रेट फॉरवर्ड है, इसको क्या है रिकॉर्ड करूँ। तो गाइस हाँ, वो ईट निकालने के टाइम पे थोड़ा आप लोग, अच्छा मैं दिखाई देता हूँ आप लोग भी क्या कैसे निकालते हैं। मैं टाइट कर देता हूँ, बहुत ज़्यादा नहीं टाइट करना है। क्या होगा ना, बहुत लोग क्या करते हैं एक्सेल नेट को इतना ज़्यादा टाइट कर देते हैं कि अंदर का जो बेरिंग और बेरिंग के बाद क्या बोलते हैं उसको, ग्रीस सील इतने जोर से टाइट होता है कि ये व्हील का जो फ्री मूवमेंट वो बंद हो जाता है। तो मतलब इतना टाइट करना है कि खुले ना, और इतना भी ज़्यादा टाइट नहीं करना है कि ये व्हील का मूवमेंट ही बंद हो। जनरली टॉर्क रेंच यूज़ करना चाहिए। हम लोग, हमारे पास टॉर्क रेंच कहाँ होता है ना, महंगा। ओके, आप लोग ये चेक करना यहाँ का प्ले, जो प्ले वो प्ले होना चाहिए। मैं ब्रेक क्यों मारूँ, देखो अगर आपको ये ढंग से एडजस्ट करना है तो सबसे अच्छा तरीका है आप व्हील को रोटेट करो। जब आपका एक्सेल में हल्का लूज हो, व्हील को रोटेट करो और जोर से ब्रेक मारो। इससे क्या होगा, ये जब झटके से ब्रेक रुकेगी ना तो ये यहाँ का पोर्शन ऑटोमेटिकली एडजस्ट हो जाएगा अपने प्ले के साथ। तो सबसे बेस्ट तरीका है वो। डन है। सो हम लोगों का ये फिटिंग हो चुका है। अब तो आप लोगों को दिखाने वाला था मैं कि इसको उतारते कैसे। उतारने के लिए अगर आप लोग लंबे हो तो डायरेक्ट आगे की तरफ खींच लो, कोई इशू नहीं है। अगर वैसा लंबे नहीं तो जैसे कराया था पहले बीच साइड ऐसे करने के टाइम पे बाइक आगे की तरफ जाती है, तो थोड़ा सा ताकत लगेगा। पहले सिंगल स्टैंड डाल देना है और मैं अकेले का प्रोसीजर दिखा रहा हूँ। अगर साथ में कोई है तो वेल एंड गुड भाई। और ये तरीका से अच्छा है। मैं क्या करता हूँ, सपोज ऐसे है, मैं क्या करता हूँ इसे डायरेक्टली तो लोगों ने देखा पूरी तरह से फिट हो चुका है। तो वीडियो को करते हैं यही समाप्त। प्लीज़ गाइज लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल। थैंक यू।